पुणे के निकट राजमार्ग पर ट्रक मेरे बैरियर के चलते 18 की मौत। पुलिस ने बताया कि आज सुबह पश्चिमी महाराष्ट्र के सतारा जिले में एक तेजी से ट्रक गिरने से कम 18 निर्माण कार्यकर्ता मारे गए, जिसमें कई महिलाएं भी शामिल थीं और 15 अन्य घायल हो गए। उनमें से 3 गंभीर स्थिति बने हुए हैं, एक अधिकारी ने कहा। ट्रक कर्नाटक से पुणे तक निर्माण श्रमिकों को ले जा रहा था। चालक ने गाड़ी पर नियंत्रण खो दिया और एक आड़ में मारा। टक्कर का असर इतना है कि ट्रक ने 17 को मार गिराया। ट्रक पर मजदूर कर्नाटक के बीजापुर से पुणे में एक निर्माण स्थल के लिए यात्रा कर रहे थे जब ड्राइवर ने गाड़ी पर नियंत्रण खो दिया था, जिसने मुंबई बेंगलुरु राजमार्ग पर मुंबई से करीब 250 किलोमीटर की दूरी पर खटखट की घाट के पास एक आड़ में घुसपैठ कर दिया था, जो कि सतारा के पुलिस अधीक्षक संदीप पाटिल ने कहा। खंडाला सुरंग के निकट एक इस आकार की सड़क एक तेज मोड़ के साथ खतरनाक माना जाता है और इस खंड पर कई दुर्घटनाओं की सूचना दी गई है। एसपी ने कहा, वे ट्रक में कुछ तेज और भारी उपकरण ले रहे थे जब वाहन को उलट दिया गया। उपकरण मजदूरों पर गिर गया, उनमें से कई लोग सिर की चोटों के कारण मर गए। खंडाला पुलिस ने घायल को पास के एक अस्पताल में भर्ती कराया। श्री पाटिल ने कहा कि ट्रस्ट ऑफ इंडिया पुलिस ने दुर्घटना के संभावित कारणों पर विचार कर रहे हैं, अधिकारी ने कहा। उन्होंने कहा कि उन्हें संदेह है कि सोया विकृति के चलते चालक के नियंत्रण में हार हो सकती है। शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया है और पीड़ितों की पहचान करने के लिए प्रक्रिया चल रही है, पुलिस ने कहा।